तो अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। मैं मंसूर, आप लोग का छोटा भाई। सबको मेरा तरफ से गुड मॉर्निंग। और मैं ग्रेडर ऑपरेटर मंसूर। और मेरा वीडियो एंड तक देखिए, स्पिक मत करिएगा, लास्ट तक वीडियो देखिए प्लीज, सबसे रिक्वेस्ट है। और आज का वीडियो कुछ अलग होने वाला है। क्या है ना, मैं साइड से जा रहा हूँ और अपना बेस कैम्प काम खत्म हो गया, तो सोचा एक वीडियो बना लेते हैं। तो रास्ता का सीन कैसे है, अपना वो पुराना अलाइनमेंट है, न्यू अलाइनमेंट होके जाने के लिए रास्ता खराब है, मतलब नया कटिंग चल रहा है, इसके लिए अपना गांव का जो रोड है पुराना अलाइनमेंट, उसी अलाइनमेंट होके मैं जा रहा हूँ। और मेरा वीडियो का साथ सब बने रहिए और वीडियो का एंजॉय लीजिए, मजा लीजिए भाई। और वीडियो लास्ट तक देखते रहिए, वीडियो का मजा लीजिए भाई, कुछ अलग होने वाला है, लास्ट में जाके एंड में जाके कुछ अलग होने वाला है। वीडियो का मजा लीजिए और अपना भाई का जरूर, वीडियो को अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना और फॉलो करना ना भूले, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपना भाई को। और वीडियो का लास्ट में कुछ अलग होगा, वीडियो का साथ बने रहिए। तो भाई हम फाइनली अपना बेस कैंप पहुंचने वाला है, बेस कैंप पहुंचने वाला है। और मेरा वीडियो का साथ आप लोग बने रहिए, देखिए लास्ट में जाके कुछ अलग सीन होगा। और ये जो सिक्किम पे हुआ अभी, और सिक्किम का रास्ता काफ़ी छोटा है और मशीन चलाने में मतलब इतना आसान नहीं होता है, इसके लिए मतलब हर ऑपरेटर चला लेगा, मगर थोड़ा जिगर होना चाहिए। मतलब बहुत पतला रोड है यहाँ पे, मैं गांव गांव का रोड में आ रहा हूँ। न्यू अलाइनमेंट जो है ना, और रिक्स ही है, और इतना रिक्स में आप लोग के लिए भी ब्लॉग बना रहा हूँ, वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो अच्छा लगे भाई, ज़रूर अपना छोटा भाई समझ के फॉलो कर देना, लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। यूट्यूब में देख रहा है तो सब्सक्राइब करो, फेसबुक पेज में देख रहा है तो लाइक कर देना, पेज को फॉलो कर देना प्लीज़, सबसे की रिक्वेस्ट है। और आगे जाके दिखाते हैं कुछ सीन। अभी फाइनली मैं बेस कैंप पहुँचने वाला हूँ। ये नीचे से जो रास्ता गया है गांव का रास्ता है, और थोड़ा सामने जाके टर्निंग लेगा, यू टर्निंग, और यहाँ पे अपना ऊपर में बेस कैंप है। और यहाँ पे क्या है ना, देखिएगा एक गाड़ी भी आ गया है मेरा सामने, तो अपना बैक करना पड़ता है बहुत, मतलब मुश्किल से, जगह भी छोटा है। अब मैंने हॉर्न भी लगा रहा हूँ इसको साइड होने के लिए। अभी देखिए, अभी आ गया हूँ फाइनली स्टार्टिंग पे। भाई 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 यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कुछ होगा। क्या है ना, ये देखिए इस साइड में देखो पूरा वॉल है, जगह नहीं है। अब मैं पुल टर्निंग ले लिया है, आपको ऊपर, मेरे को ऊपर जाना, पूरा खड़ा रेम है ये जगह। अब मैं बैक कर रहा हूँ, आर्टिकुलेशन करके चेसिस चढ़ा करके मशीन लेके जा रहा हूँ, तो वहाँ पे नहीं हो पा रहा है। नहीं चला जाएगा, मगर आर्टिकुलेशन करके आगे पीछे करता है, पीछे करने के लिए जगह नहीं भाई, पूरा शॉर्ट टर्निंग है, वो टर्निंग है, और खड़ा आप है। और देखो एक गाड़ी आ गया था, इसके लिए उसको साइड दीजिए, क्योंकि लोकल वालों को पहले ही ज़रूर साइड देना पड़ेगा, क्योंकि उसी का शहर है, और उसको अगर नहीं देंगे तो फिर दिक्कत करेगा तुम्हारा भाई का साथ। चलो फिर सामने एक गाड़ी आ गया, इसको भी साइड दे दिया हो, और अपना बेस कैंप पहुँचने वाला हो। बेस कैंप पहुँच जाऊंगा अभी। और आप लोग भाई को प्यार दीजिए, सपोर्ट करिए, सबसे मेरा रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरा वीडियो को लाइक करिए, फॉलो करिए, शेयर करिए प्लीज़, सबसे रिक्वेस्ट है। अपना भाई छोटा भाई समझ के मंसूर ग्रेडर ऑपरेटर में। और अभी मैं सिक्किम में चला रहा हूँ, ये अपना बेस कैंप में आ गया है, लेकिन मेरा कैमरा फोकस नहीं कर रहा है, यहाँ पे टीएम रखा हुआ है। और अभी फाइनली मशीन रख देंगे और चलो चलते हैं, और अगले वीडियो में ज़रूर मिलेंगे। सबको मेरे तरफ से लाभ ही दिल से लाभ करता हूँ, सबको सबको दिल से लाभ करता हूँ। लव यू लव यू लव यू सब मेरे फ्रेंड्स। चलो चलते हैं और अगले वीडियो में मिलते हैं, बाय बाय, खुदा हाफिज। अभी मेरा मशीन रख देंगे एंड में, वहाँ पे भी टर्निंग लेना पड़ता है, इस जगह पे भी देखो गाड़ी घुमा रहा हूँ, घुमा के फिर ऊपर चढ़ाएंगे मेरा मशीन। और वीडियो का साथ देख लीजिए भाई, घुमा लिया।
घुमा लिया आप लेके चल जाएंगे। अब खड़ाप में चढ़ा के उधर ऊपर ही रख देंगे। अपना ये डंपिंग यार्ड है जहाँ का वीडियो कंटिन्यू देते रहता हूँ। और फाइनली तुम्हारा भाई मिसिंग लेके आ गया। वीडियो में एंजॉय लिया है क्या नहीं लिया, कैसे लगा वीडियो है भाई जरूर बोलिए कैसे लगा जगह। चलो चलते हैं। अभी फाइनली रख दिया हो, मैं उतारेंगे और मशीन रख देंगे। ब्लेड बिठा लिया और ऊपर लगा दिया हो। चलो